Kirchhoff circuit laws are two equalities that deal with current and potential difference in the lumped element model of electrical circuits. They were first described in 1845 by German scientist Gustav Kirchhoff. Kirchhoff's current law states that for any mode in an electrical circuit, the sum of currents flowing into that node matlab wo junction, is equal to sum of currents flowing out of that node. ठीक है? और Kirchhoff voltage law states that the directed sum of potential differences around any closed loop is zero. Read the passage carefully and give the answer to the following questions. First is, Kirchhoff's current law is conservation of charge, energy, potential, momentum. Yes, what will be the answer? Very simple. Kirchhoff's current law is conservation of what? Charge, energy, potential, or momentum? Charge, ma'am. Charge. Or second law? हाँ ये दिया हुआ है. Third question है, Kirchhoff voltage law is the conservation of energy. वो conservation of energy है. Second question is, Kirchhoff's current law can be written as, Kirchhoff's current law can be written as summation V zero, summation I zero, summation R is zero, or summation Q is zero. What? Which option is correct? Varun, आप बताओ Kirchhoff's current law how it can be written out of these? How can we write Kirchhoff's current law? कौन सा option true है यहाँ पे? Varun, are you there? Tushar, your audio connect हो रही है अभी. Shivam, हाँ जी, yes ma'am. हाँ, कौन सा आएगा? Varun बोलो. Varun, answer बताओ इसमें से. Kirchhoff's current law can be written as what? वरुण, हाँ शिवम, समेशन आई इक्वल टू जीरो, सो बी पार्ट इज करेक्ट. फिफ्थ क्वेश्चन इज, द वैल्यू ऑफ आई इन द फिगर शोन इज, आई एम ड्रॉइंग इट, आपको आई की वैल्यू बतानी है. What is the value of I in this figure? Options are 19 ampere, 21 ampere, 4 ampere, 8 ampere. Which one is correct out of these? Correct out of these. Yes, any idea about it? Any idea about the answer? Gitesh? मैम जितना आएगा उतना ही बाहर निकलता उतना. हाँ तो बताओ कितना आएगा? 20 आएगा. 20 आएगा, चलो चेक कर लेते हैं. इतना करंट आया कितना? चेक कर लेते हैं. ये 20 यहाँ पे एंटर हुआ, 5 निकला, सो रिमेनिंग इज 15 एम्पियर. ठीक है, इधर 15 और 4 ऐड हो गया, दिस साइड वी हैव 19 एम्पियर. ठीक है, इस 5 में से 3 निकल गया तो यहाँ पे कितना आ गया? 2 एम्पियर. अब 2 और 19 ऐड हो गए, ये हो गया 21 एम्पीयर. एट ईच जंक्शन यू विल अप्लाई द लॉ सेपरेटली, हर जंक्शन पे सेपरेटली अप्लाई करना है. ये नहीं कि एक बार जो एंटर कर गया वो उस साइड से, दो साइड से है ना, तो उधर भी दो साइड हैं, आपको सारी देखनी, हर जंक्शन पे अलग से निकालना. सो आंसर इज 21 एम्पीयर. इज दैट क्लियर? हाँ जी. चलो, ये एक मैम आप कौन सा क्वेश्चन करा रहे हो सैंपल पेपर का? ये मैं केस स्टडी क्वेश्चन करवा रही हूँ Kirchhoff लॉ का. ठीक है, अनदर क्वेश्चन ऑफ Kirchhoff लॉ, केस स्टडी अगेन. सो रीड, आई एम गोइंग टू रीड द पैराग्राफ, लिसन. केस स्टडी, इन 1942 अ जर्मन साइंटिस्ट Kirchhoff
extended Ohm's law to complicated circuit and gave two laws which enable us to determine current in any part of such a circuit. According to Kirchhoff's first rule, algebraic sum of currents meeting at a junction in a closed electric circuit is zero. The current flowing in a conductor towards the junction is taken as positive, and the current flowing away from the junction is taken as negative. According to Kirchhoff's second rule, in a closed loop, the algebraic sum of EMFs and algebraic sum of products of currents and resistances in various EMF of the loop is zero. While traversing a loop, if negative pole of the cell is encountered first, then its EMF is negative, otherwise positive. ठीक है, तो read the passage and give the answer to the following questions. The value of current I in the given circuit is, बिल्कुल वैसे ही अब ये आप बताओगे मुझे आंसर क्या आएगा इसका. तो वैल्यू ऑफ करंट आई निकालनी है आपको. चलो, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ करंट आई? ऑप्शंस आर 4.5 एम्पियर, options are 4.5 ampere, 3.7 ampere, 2 ampere or 2.5 ampere. चलिए बताइए. M two. Yes, 2 ampere. So let's check it out. अभी सारे junction पे सभी currents का sum zero ले लो. Because here only one junction is given. वहाँ पे तो बहुत सारे junction थे, यहाँ पे एक ही junction है. तो current entering is equal to current leaving. बस आपको यही करना है. एंट्रिंग कौन सा है? I 4 2 ये एंट्रिंग है. तो I प्लस 4 प्लस 2 ये एंट्रिंग है, इज इक्वल टू करंट लीविंग 3 एंड 5 इक्वल टू 3 प्लस 5. ठीक है, सो I प्लस 6 इज इक्वल टू 8, दैट मींस I इज इक्वल टू 2 एम्पीयर. तो यहाँ पे एक ही जंक्शन है तो इकट्ठा लगाओगे, बट वहां पे अलग अलग जंक्शन थे तो हम स्टेप वाइज आगे फॉरवर्ड जा रहे थे. Right? Question, second question. Point out the right statements about the validity of Kirchhoff's junction rule. A. Current flowing towards the junction are taken as positive. B. Currents flowing away from junction are taken as negative. C. Bending or reorienting the wire does not change the validity of Kirchhoff's junction rule. एंड डी ऑल ऑफ द अबव. अगर हम बेंड कर दें वायर को या वायर को रीओरियंट कर दें तो किर्चॉफ लॉज जो है वो तब भी वैलिड रहते हैं. तो सी भी ठीक है, ए और बी तो वैसे ही ठीक है कि हम करंट्स टूवर्ड्स को पॉजिटिव लेते हैं, अवे को हम नेगेटिव लेते हैं, और थर्ड है कि बेंडिंग ऑफ वायर डजंट चेंज द वैलिडिटी ऑफ किर्चॉफ रूल्स, ये भी ठीक है. तो आपका आंसर है डी पार्ट, ऑल ऑफ द अबव. So all the statements are correct. Question number 3. अब ये एक numerical है, आप solve करोगे Kirchhoff's laws पे. Question is, potential difference between A and B in the circuit shown here is, options are 4 volt, 5.6 volt, 2.8 volt and 6 volt. चलिए कैसे निकालेंगे potential difference? पहले तो इस loop में आप Kirchhoff's second law apply करिए, Kirchhoff voltage law apply करिए, उससे current आ जाएगा आपके पास. तो पहले current निकालिए, फिर हम ए बी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकालेंगे. तो पहला काम है कि हम किर्चॉफ सेकंड लॉ अप्लाई करें. तो करंट आप आई ले लो, सपोज आई करंट इज फ्लोइंग थ्रू, तो अप्लाई द लूप रूल, क्या बनेगा आपका? टू इंटू आई प्लस एट इंटू आई इक्वल टू
ये माइनस आएगा और ये प्लस आएगा, क्योंकि 6 वोल्ट का नेगेटिव टर्मिनल पहले आ रहा है सामने, तो दैट विल बी प्लस, और 4 वोल्ट का पॉजिटिव पहले आ रहा है अक्रॉस द लूप, तो इसलिए वहां पे हमारी नेगेटिव वोल्टेज आएगी. सो वी हैव अप्लाइड द लूप इन दिस डायरेक्शन. 10i इज इक्वल टू 2, सो i इज 0.2 एम्पियर. वी गॉट द करंट फर्स्ट ऑफ ऑल. देख लो पहले ये स्टेप क्लियर है. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव फाउंड द करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट. यहां तक क्लियर? कोई डाउट? एनी डाउट अप टिल हियर? यहां तो कोई डाउट है पूछ सकते हो. चलिए नेक्स्ट है डिफरेंस बिटवीन द पॉइंट्स ए एंड बी. इट इज दिस पोटेंशियल प्लस पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस 8 ओम. ठीक है, तो पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ए बी इज 4 प्लस अक्रॉस दिस, दैट इज आई आर. आई हमने निकाल लिया है 0.2 और इसका रेजिस्टेंस है 8. सो 4 प्लस 1.6 आंसर इज 5.6 वोल्ट. तो आपका कौन सा आंसर करेक्ट हुआ? 5.6 वोल्ट इज योर आंसर. सो सी दीज टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस. ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है इसमें से? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है. बिटवीन एनी टू पॉइंट्स इन अ सर्किट द सम ऑफ ऑल डैश इज द सेम थ्रू एनी पाथवे. ठीक है, बिटवीन एनी टू पॉइंट्स लाइक हियर इन अ सर्किट द सम ऑफ ऑल डैश इज द सेम थ्रू एनी पाथवे. ऑप्शंस आर चार्ज, करंट, रेजिस्टेंस, पोटेंशियल डिफरेंस. चलिए बताइए क्या आएगा इसका आंसर. बिटवीन एनी टू पॉइंट्स इन अ सर्किट सम ऑफ ऑल द डैश इज सेम थ्रू एनी पाथवे. यस, क्या आंसर आएगा इसका? स्टूडेंट्स बोलो. यस शिवम, व्हाट डू यू से? मैम ऑप्शन क्या थी? ऑप्शंस आर चार्ज, करंट, रेजिस्टेंस, पोटेंशियल डिफरेंस. बताओ. चार्ज नहीं, ये आएगा पोटेंशियल डिफरेंस. यस, पोटेंशियल डिफरेंस. देखो अभी हमने ये क्वेश्चन दिया, ये 2 पॉइंट्स लिए थे, तो इसमें पोटेंशियल का जो सम है वो सेम रहेगा. आप चाहे जो मर्जी पाथ ले लो, 2 पॉइंट्स के बीच में वोल्टेज सेम रहेगी. ठीक है मैम, ये डायग्राम में आपने दो जगह ये क्यों लिख दिया? कहाँ लिखा? अच्छा ये ए नहीं है, ये रब कर दो, ये नहीं है, वो है ए और बी. ओके, इसके अक्रॉस निकालना था. चलो इसका 5th पार्ट है, वो भी एक न्यूमेरिकल है, लिख लो इसको. ऑप्शंस हैं क्वेश्चन इज बैटरी, अ 5 वोल्ट बैटरी ऑफ नेग्लिजिबल इंटरनल रेजिस्टेंस, अ 5 वोल्ट बैटरी ऑफ नेग्लिजिबल इंटरनल रेजिस्टेंस इज कनेक्टेड अक्रॉस A 200 volt battery is connected across a 200 volt battery and a resistance of 39 ohm as shown. मतलब ये तो दिया ही हुआ है. आपको find क्या करना है? The value of current is. You have to find the value of current in the circuit. So simply apply Kirchhoff's loop rule.
टेल मी व्हाट इज द आंसर. अब ये मैंने नहीं सॉल्व करना, आप ही बताओगे मुझे. तो किरचॉफ सेकंड बताइए क्या आंसर है इसका. आर यू सॉल्विंग? सो अप्लाई द रूल. लूप ऐसे ले लो और आई इज द करंट सपोज. चलिए अब लगाओ लूप. हु विल टेल? Yes, Gitesh, what's the answer? नहीं निकला मैम अभी. शिवम आपने सॉल्व कर लिया? नहीं मैम कर रहा. चलिए आप लगाइए रूल. मैम फाइव. हाँ फाइव आ रहा है. नेगेटिव आ रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं. इसका मतलब हमने करंट ऑपोजिट डायरेक्शन में ले लिए. वो इधर फ्लो कर रहा होगा, वो कोई प्रॉब्लम नहीं. ठीक है, तो जैसे मैंने लिया था उसका नेगेटिव आ रहा है, बट हमने तो वैल्यू बतानी है, हमने तो मैग्नीट्यूड ही बताना है करंट का. ठीक है, तो ये आएगा फाइव. तो ये आंसर इज 5 एम्पीयर. Now we are going to do a case study on potentiometer. Potentiometer is an apparatus used for measuring EMF of a cell or potential difference between two points in an electrical circuit accurately. It is also used to determine the internal resistance of a primary cell. The potentiometer is based on the principle that if V is the potential difference across any portion of wire of length L and radius R, then V proportional to L or V is equal to KL, where K is the potential gradient. Thus, potential difference across any portion of potentiometer wire is directly proportional to length of wire of that portion. The potentiometer wire must be uniform. The resistance of potentiometer wire should be high. आगे उसका सर्किट दिया हुआ है, ठीक है, और वो तो सिंपल ही है कि ई आपकी सप्लाई एमएफ है. ई डैश जो है वो सेल अननोन सेल लगाया हुआ है. नोट कर लो, ई डैश अननोन सेल लगाया हुआ है. ई डैश इज लेस देन ई, ये भी गिवन. ई डैश जो है वो ई से कम है, सप्लाई वोल्टेज ज्यादा है अननोन ईएमएफ से. नाउ द क्वेश्चंस आर, व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू अबाउट पोटेंशियोमीटर? इट्स सेंसिटिविटी इज लो, इट मेजर्स द ईएमएफ ऑफ अ सेल वेरी एक्यूरेटली, it is based on deflection method, none of the above. Which option is true for potentiometer? Mam, wo EMF measure karne ke liye. Yes, it measures the EMF of a cell very accurately. Second option is correct. Second question is, a numerical likhiye. A current of 1 milliampere, a current of 1 milliampere is flowing through a potentiometer wire. A current of 1 milliampere is flowing through a potentiometer wire of length 4 centimeter and of resistance 4 ohm. A current of 1 milliampere is flowing through a potentiometer wire of length 4 centimeter and of resistance 4 ohm. The potential gradient of potentiometer wire is, the potential gradient
ऑफ पोटेंशियोमीटर वायर इज, ऑप्शंस हैं, चलो आप सॉल्व करो, सिंपल ही है, फॉर्मूला उन्होंने पहले ही दे दिया हुआ है, वैसे भी आपको पता ही है कि पोटेंशियल ग्रेडियंट होता है पोटेंशियल पर यूनिट लेंथ. अ पोटेंशियल दे हैव, दे आर गिविंग करंट ऑफ 1 mA, लेंथ इज 4 cm एंड रेजिस्टेंस इज 4 ohm. ठीक है, तो करंट आपका ये हो गया एम्पियर में. अब आपका V निकालने के लिए आप V आई आर कर लोगे, V इज इक्वल टू आई आर, देन पुट इन द वैल्यूज वेरी सिंपली. ये आ जाएगा आपका 4 × 10⁻³ एंड लेंथ इज 4 cm को मीटर में कर लिया, तो 10⁻¹ 0.1 वोल्ट पर मीटर, दिस इज द वैल्यू ऑफ पोटेंशियल ग्रेडियंट. तो आपके ऑप्शन थी 10⁻³ वोल्ट पर मीटर. एक सेकेंड, 1 mA, लेंथ 4 मीटर दी हुई है, लेंथ 4 मीटर है, 4 cm नहीं है, तो ये कन्वर्ट नहीं करना है आपको. तो आंसर आपका 10⁻³ वोल्ट आ जाएगा. तो फर्स्ट ऑप्शन इज ट्रू, सो द ऑप्शंस वर 10⁻³ वोल्ट पर मीटर, 10⁻⁵, 2 × 10⁻³ या 4 × 10⁻³. सो द आंसर इज 10⁻³ वोल्ट पर मीटर. इज दैट फाइन, कोई डाउट है तो पूछ सकते हो. थर्ड क्वेश्चन इज, सेंसिटिविटी ऑफ अ पोटेंशियोमीटर कैन बी इंक्रीज्ड बाय, ऑप्शंस आर डिक्रीजिंग पोटेंशियल ग्रेडियंट अलोंग द वायर, इंक्रीजिंग पोटेंशियल ग्रेडियंट अलोंग द वायर, डिक्रीजिंग करंट थ्रू द वायर, इंक्रीजिंग करंट थ्रू द वायर. क्या आएगा? डिक्रीजिंग करंट. क्या कह रहे हैं शिवम? क्या कह रहे हैं? डिक्रीजिंग करंट थ्रू द वायर. करंट डिक्रीजिंग? नो, डिक्रीजिंग पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल ग्रेडियंट. आपको पता है फॉर बेटर सेंसिटिविटी ऑफ वोल्ट मीटर पोटेंशियोमीटर, फर्स्ट थिंग दैट इज डन इज रिड्यूस्ड, इट इज रिड्यूस्ड, पोटेंशियल ग्रेडियंट इज रिड्यूस्ड बाय इंक्रीजिंग लेंथ ऑफ पोटेंशियोमीटर वायर. पोटेंशियोमीटर वायर की लेंथ क्यों इंक्रीज है? ताकि हम पोटेंशियल ग्रेडियंट को कम कर सकें. पोटेंशियल ग्रेडियंट जितना कम होगा पोटेंशियोमीटर विल बी सेंसिटिव. तो पहला पॉइंट पोटेंशियोमीटर की सेंसिटिविटी इंक्रीज करने का है, टू रिड्यूस पोटेंशियल ग्रेडियंट, एंड दैट इज फर्दर डन बाय इंक्रीजिंग द लेंथ ऑफ वायर. दैट्स व्हाई अ पोटेंशियोमीटर कंटेन्स 4 मीटर लॉन्ग वायर इन प्लेस ऑफ 1 मीटर लॉन्ग वायर. तो अगर हम 4 मीटर की जगह 5 मीटर ले लें, 10 मीटर वायर ले लें, वो और भी ज्यादा पोटेंशियोमीटर सेंसिटिव होगा आपका टू द चेंजेस. फोर्थ क्वेश्चन इज, अ पोटेंशियोमीटर इज एन एक्यूरेट एंड वर्सेटाइल डिवाइस टू मेक इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट्स ऑफ ईएमएफ बिकॉज द मेथड इन्वॉल्व्स, ऑप्शंस आर अ पोटेंशियल ग्रेडियंट, बी पार्ट अ कंडीशन ऑफ नो करंट फ्लोइंग थ्रू द गैल्वेनोमीटर, सी पार्ट अ कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स गैल्वेनोमीटर एंड रेजिस्टेंसेस, डी पार्ट सेल्स. क्यों पोटेंशियोमीटर एक एक्यूरेट डिवाइस है टू मेजर ईएमएफ ऑफ अ सेल? बिकॉज इट इन्वॉल्व्स पोटेंशियल ग्रेडियंट, इट इन्वॉल्व्स अ कंडीशन ऑफ नो करंट फ्लो थ्रू द गैल्वेनोमीटर, सी अ कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स गैल्वेनोमीटर एंड रेजिस्टेंसेस, और इन्वॉल्व्स सेल्स. क्या आंसर आएगा? No current through galvanometer. Yes, no current. It is based on null method. Null method pe based, that gives us reading when no current is being drawn from the cell. So that's why it gives us accurate value, exact value of EMF of a cell. Voltmeter ki yahi problem hai ki it gives us reading when current is being drawn from the cell, when it is in the closed circuit. ठीक है, तो इसलिए वो हमें terminal potential difference ki value deta hai, approximate EMF of the cell. It doesn't give us exact value of EMF of the cell. Now, इसका last part है, एक numerical है, लिखिए fifth part. In a potentiometer experiment, note करिए, in a potentiometer experiment,
The balancing length is 8 meter. When two cells E1 and E2 are joined in series, likh lo. Balancing length is 8 meter. When two cells E1 and E2 are joined in series, full stop. When two cells are connected in opposition, the balancing length is 4 meter. When two cells are connected in opposition, balancing length is 4 meter. What is the ratio of EMFs of two cells E1 by E2? What is the ratio of EMFs of two cells E1 by E2? कैसे करेंगे ये देखिए, पहले मतलब कि सेल सीरीज में है इस तरह से लगाए, बाद में ऑर्डर रिवर्स कर दिया, ठीक है, बाद में उनका ऑर्डर रिवर्स कर दिया, तो इस केस में आपका पोटेंशियल डिफरेंस है E1 प्लस E2, दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू बैलेंसिंग लेंथ 8, और सेकंड केस में आपकी इफेक्टिव ईएमएफ आएगी E1 minus E2, that is proportional to 4. Divide now E1 plus E2 over E1 minus E2, 8 over 4. अब आपको चाहिए E1 and E2, E1 over E2 की रेशियो. तो यहीं से कर सकते हो आप, या फिर ऐसे करो, कॉम्पोनेंट और डिविडेंड अप्लाई कर दो, ठीक है. सो E1 plus E2 plus E1 minus E2. E1 plus E2 minus E1 plus E2 is 8 plus 4 over 8 minus 4. So you get directly the ratio. 2E1 over 2E2 is 3 ratio. Over 4. So kitni aagi ratio? 3. 3 is to 1. Yes. So the ratio is 3 is to 1. Options were 1 is to 2, 2 is to 1, 1 is to 3, or 3 is to 1. So these are all the options. ठीक है? मैं ये समझ नहीं रहा मैम. क्या? बोलो. पहले सेल सीरीज में लगाए हैं ना, तो EMF कितनी होगी? सम होगा उसका. दूसरे केस में सेल का ऑर्डर रिवर्स कर दिया. तो ये अगर E1 है तो ये माइनस E2 हो गया ना. देखो प्रिंसिपल क्या है पोटेंशियोमीटर का, दैट ईएमएफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू बैलेंसिंग लेंथ. तो एक की जगह दो सेल लगे हुए हैं, तो उनकी जो टोटल ईएमएफ है वो प्रोपोर्शनल टू बैलेंसिंग लेंथ होगी. सेकंड केस में ये आपकी ईएमएफ, ये प्रोपोर्शनल है. आगे हमने सॉल्व किया उसको डिवाइड करके. सॉल्यूशन में आपको प्रॉब्लम आ रही है? इक्वेशन एक बार ये डिविडेंड मेथड बता दो, ये क्या किया आपने? ये कॉम्पोनेंटो एंड डिविडेंडो किया है ना. हम न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर करते हैं इधर भी और इधर भी, फिर न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर करते हैं इधर भी और इधर भी. मैम हम क्रॉस मल्टीप्लाई भी तो कर सकते हैं. हाँ क्रॉस भी कर सकते हो. वैसे ये इजी रहा, 8 प्लस 4 जैसे किया है ना, वैसे ही आपने E1 प्लस E2 प्लस E1 माइनस E2 कर दिया, फिर 8 माइनस 4 किया, तो यहाँ पे E1 प्लस E2 माइनस ये कर दिया. इसको, इस मेथड को कॉम्पोनेंटो डिविडेंडो कहते हैं. तो इससे डायरेक्टली रेशियो आ गई ना आपकी 2E1 ओवर E2 डायरेक्टली आ गई. वैसे आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके अपने वैसे भी कर सकते हो, ठीक है? यस मैम.